दोस्तों इस बूढ़ी माँ का दर्द देखकर अभी पूरी तरह से रो पड़े होंगे, क्योंकि इनके पास मोबाइल स्टैंड ना होने के कारण ये गिलास की मदद से मोबाइल को टिका रही होती है। तभी इनका बड़ा बेटा देख लेता है और ये सब देख उसको काफी बुरा लगता है, जिसके बाद वह जंगल में चला जाता है। एक नारियल को कुछ इस प्रकार से कट कर लेता है। इतना कर देने बाद एक औजार की मदद से नारियल के ऊपर भाग को अच्छे से चमकाया जाता है, जिसके बाद उस पर कुछ इस तरह से लाइन ड्रॉ की जाती है और आरी की मदद से कुछ इसको इस प्रकार से काट लिया जाता है, जो कि आप वीडियो में देख ही सकते हो। अभी आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा, 5 सेकंड रुक जाइए, आपको सब कुछ पता पड़ जाएगा। लेकिन वो देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर ही देना। तो बेटा अपनी माँ के लिए मोबाइल स्टैंड बना देता है।